बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त भाई खैरियत होंगे। दोस्तों मैं खलील डेरा गादी खान से बात कर रहा हूँ। ये माशाल्लाह से आज आप दोस्तों के लिए स्पेशल वीडियो बना रहे हैं नाची बच्चों की। तो दोस्तों की फरमाइश भी होती है, तो ये इनकी पैदावार बिल्कुल भी कम है और इनकी डिमांड जो है बहुत ज़्यादा है। तो रिक्वेस्ट है जो भी पहले रब्ता करेंगे इंशाल्लाह उसे देंगे, और इसी वीडियो में आपको प्राइस बताएंगे और इनकी जो पूरी मालूमात ना वो भी आपको बताएंगे। और मज़े की बात है 6 हैं और ये सारे के सारे मेल हैं। बाकी इनकी क्वालिटी आप चेक करें, ब्लैक कलर में इस तरह की हमारे पास आती हैं चीज़ें कभी कभी। तो ये बेहतरीन किस्म का सेट है, बिल्कुल ओरिजिनल और ख़ूबसूरत। इनके तोते फेस वगैरह भी आप चेक करें और ये आपको चला फिरा के दिखाते हैं और पूरी मालूमात आपको देंगे। तो बाकी कार्गो भी हमारे अल पाकिस्तान में सर्विस अवेलेबल है। अगर आपको फार्म पे विज़िट करना हो तो वो भी आप कर सकते हैं। बाकी इनको चला के दिखाता और इनकी जो प्राइस है ना वो भी आपको बता देंगे। ठीक है, छोड़ो यार, ये बाकी आपको चला के भी दिखा देता हूँ। बेहतरीन नाची डांसर बच्चे हैं। इनकी जो प्राइस है ना वो आपको बिल्कुल मुनासिब और जायज़ देंगे। पहले मैं आप दोस्तों को चला के दिखा देता हूँ। ठीक है, ये 6 के 6 और 1-2 नहीं देंगे, ये पूरी लाट की लाट एक ही साथ देंगे। अगर ज़्यादा उतना फिर तो ठीक है, ये तो बिल्कुल ही कम है, छोड़ो यार इनको। और इनके तोता फेस वगैरह भी आपके सामने बिल्कुल ओरिजिनल हैं और सारे एक ही कलर के हैं और प्योर ब्लैक है। और इसमें कोई बच्चा छोटा नहीं है, सब के सब माशाल्लाह से चारा खाने वाले हैं और बिल्कुल ओरिजिनल है। ठीक है, और ये इनके क्वालिटी आप चेक करें। ठीक है, बाकी ये माशाल्लाह से आप चेक कर सकते हैं, आपके सामने चारा भी खा रहे हैं। माशाल्लाह से बिल्कुल बेहतरीन और खूबसूरत किस्म का सेट है। पहले भी हम नाची की वीडियो लगाते हैं, लेकिन ये जो आज आपको दोस्तों को नाची दिखा रहा हूँ ना, ये सबसे हट के हैं और इनकी क्वालिटी आप चेक कर लें। और ये चारा वारा खाना शुरू कर दिया है। ठीक है, माशाल्लाह से बिल्कुल ओरिजिनल प्योर डांसर बच्चे हैं। तो फिर भी मैं आपको एक बार चला के दिखा के ना फिर इनकी जो प्राइस है ना वो भी आपको बता देता हूँ। ये देखिए, और ये बाकी माशाल्लाह इसकी क्वालिटी आप चेक करें। ये देखिए, ये इनकी डांस होती है। छोटे बच्चे हैं शरारती, इधर उधर भाग जाते ना, वो दूसरे पकड़ने गए हो ना, वो आपको एक साथ दिखा दूंगा। ठीक है, ये देख सकते हैं आप। और ये जो माइल से पूरी अगर आप लाट खरीदेंगे ना, ये फाइनल प्राइस आपको 6 के 6 देंगे 60,000 रुपये के। रेट जो दिया ना इनका अल्हम्दुलिल्लाह से बिल्कुल मुनासिब हो गया है। ये अगर 3-4 माह वाला होता ना, ये 20,000 रुपये का आपको देते हैं और इनका कुछ भी खर्चा नहीं है। अब इन्होंने जो है चारा वारा खाना भी शुरू कर दिया है और दूध भी पीते हैं। वो मर्जी आप दूध पिलाएं ना पिलाएं, लेकिन चारे पे ये शुरू हो गया है माशाल्लाह से बिल्कुल ओरिजिनल। ये दोस्तों की फरमाइश के लिए स्पेशली वीडियो बना रहे हैं आप दोस्तों के लिए। ठीक है, ये चीज़ें आप चेक कर लें। तो सब एक जगह पे नहीं इकट्ठे होते क्योंकि शरारती है, इधर उधर भाग जाते हैं। ठीक है, आप इनकी बाकी क्वालिटी चेक करें, बड़े साइज़ में प्योर ब्लैक है और ये आप चीज़ें चेक करें। तो बाकी एक बार फिर भी मैं आपको चला के दिखा दूँ। कट्ठे खड़ा जाते नक करी फ़ोटो बनाऊँ धी 14 साल छिता है बस नक नक नक। और ये बाकी आप चेक कर देते हैं। अगर छोटे उतना दूध पीने वाले वो हम 5-6 हज़ार रुपये का वो भी आपको देते हैं, लेकिन उनका मेरा भाई कोई भी फ़ायदा नहीं क्योंकि वो दूध पीते हैं। ये तो 4 पे आ गया ना, इसी वजह से ये आप क्वालिटी चेक कर लें। बाकी 5-6 हज़ार वाला भी आपको मिलेगा, लेकिन ये बड़े हैं और इनकी क्वालिटी आप चेक कर लें। ठीक है, तो बाकी वीडियो के एंड में आप दोस्तों को एक रिक्वेस्ट है, अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आपने खलील गुर फार्म को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक भी करना है। अगर वीडियो अच्छी लगे अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। फिर भी मैं एक बार चला के आपको दिखा देते हैं। ठीक है, बंजड़ नहीं तो बंजड़, ये देखिए।